नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन की 86 में। दोस्तों आपको बता दें कि बिहार विधानसभा सचिवालय के विज्ञापन संख्या 02/2018 के अंतर्गत जो कनीय लिपिक के पद पर सीधी भर्ती हेतु दिनांक 12/12/2018 यानी कि 12 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक 2018 के जो एग्जाम हुआ था कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और जिन विद्यार्थियों ने इसका एग्जाम दिया था उनके लिए एक खुशखबरी और आ चुकी है कि उनका जो टाइपिंग टेस्ट का डेट था, जो कि बोला गया था कि 5 तारीख से, मैं उस नोटिस को भी दिखलाऊंगा आपको डाउनलोड करके और दिखलाऊंगा अभी यहाँ पे, और बोला गया था कि 5 तारीख से आपका डाउनलोड होने लगेगा एडमिट कार्ड। तो दोस्तों एडमिट कार्ड का लिंक भी एक्टिवेट कर दिया गया है। चलिए जानते हैं इस पूरे वीडियो में। और हाँ, जो भी मेरे भाई बंधु नए हैं चैनल पे, उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पे जाएं तो सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का आइकन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों बेल के आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, अन्यथा कोई भी नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल के माध्यम से नहीं जा पाएगा, ठीक है। और इससे पहले मैंने ग्राम पंचायती राज विभाग से एक न्यूज अपडेट किया था, उसे भी जरूर देख लें। और सबसे बड़ी वैकेंसी आज की है ये 8419 पदों की, जो कि पश्चिम बंगाल के कैंडिडेट के लिए निकाली गई है। और आप सभी को बता दें कि वो कैंडिडेट अप्लाई करें जो बंगाल से हैं, और उनके लिए ये बम्पर भर्ती है कह सकते हैं। दोस्तों आपको मॉर्निंग आवर में सुबह 5 बजे आपको करंट अफेयर की क्लास भी दी जाती है, तो 5 फरवरी का करंट अफेयर भी आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे प्रश्न। दोस्तों लेकर चलते हैं अब आपको उन सभी लिंक्स पे जहां पे बिहार विधानसभा भर्ती को लेकर जो कनीय लिपिक विज्ञापन संख्या 02/2018 का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। किसके लिए? तो टाइपिंग टेस्ट। तो जिनका भी टाइपिंग टेस्ट है उनके लिए ही ये वीडियो, तो जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और लाइक कर लीजिएगा वीडियो को, ताकि पल पल की खबर आप तक हम लेकर आएंगे अपने चैनल के माध्यम से। चलिए दोस्तों ये देखिए, यहां पे आपको दिखलाना चाहूंगा मैं, क्लिक हियर टू डाउनलोड योर एडमिट कार्ड टाइपिंग टेस्ट 02/2018 का लिंक है ये। यहाँ पे क्लिक करके अपना जो आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना मंगा सकते हैं एडमिट कार्ड। देखिए ये जो एडवर्टाइजमेंट संख्या का नोटिस आया हुआ था, यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग द कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट फॉर द एडवर्टाइजमेंट संख्या 02/2018। चलिए इसको डाउनलोड करके पहले आपको दिखलाना चाहता हूँ। देखिए यहां पे ये डाउनलोड हो चुका है। इस नोटिस में कहा गया था कि बिहार विधानसभा सचिवालय में जो ये वैकेंसी है, इसके अंतर्गत कनीय लिपिक पद पर सीधी भर्ती हेतु 12 से लेकर 15 तक का आयोजन किया गया था कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट को, ठीक है। अब आपका हिंदी और अंग्रेजी कंप्यूटर आधारित टंकण जांच होगी, उसकी परीक्षा होगी 12 फरवरी को। तो आप ध्यान रखिएगा 12 फरवरी को आपका एग्जाम डेट भी है इस चीज का। और दूसरी चीज, इसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा कब? तो 5 फरवरी को। तो आज 5 फरवरी है दोस्तों, और आज ही ये न्यूज अपडेट कर दिया गया है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। और ये देखिए मैं आपको दिखलाना चाहूंगा, जैसे ही आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो देखिए ये जो है लिंक आपका, ये इसका एक्टिवेट डाउनलोड करने का लिंक है। तो इस पर क्लिक करते ही आप इसे यहाँ पे लॉगिन आईडी या फिर जो आपका एप्लीकेशन नंबर है वो लिखकर और डेट ऑफ बर्थ डाल के, और ये जो कैप्चा दिया हुआ है इसे यहाँ पे डालोगे। उसके बाद आप अपना लॉगिन कर लोगे। लॉगिन करते ही आपका जो एडमिट कार्ड आएगा, उस एडमिट कार्ड पे आपका एड्रेस दिया रहेगा आपके सेंटर का, और टाइमिंग दिया रहेगा। तो टाइमिंग वो जो दिया है उससे 1 घंटे पहले आपको अपने सेंटर पे पहुँचना है। अगर किसी भी कैंडिडेट का मान लो नहीं निकल रहा है तो आप अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ बताइएगा, हम आपका यहाँ से निकाल के आपको भेज भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये जानकारी देनी थी सबसे पहले, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी अपडेट है। तो जैसे जैसे जो अपडेट आएगा बिहार विधानसभा को लेकर हम आप तक शेयर करते रहेंगे, चाहे वो 02/2018 हो या 03/2018 का कोई भी नोटिफिकेशन हो, ठीक है। बहुत सारे अभी कैंडिडेट कमेंट भी करते हैं कि सर जो ग्रुप डी का इसका एग्जाम था यानी कि 04/2018 वाला, उसका कब तक आएगा? तो देखो दोस्तों, आपको सबसे जो इंपॉर्टेंट बात यह बताना चाहूंगा कि जैसे जैसे इसका एग्जाम हो रहा है वैसे वैसे इसको तुरंत डेट बाय डेट, जैसा जो डेट दिया गया है इसका सब कुछ किया जा रहा है। तो यही एक एग्जाम है बिहार का जो कि अपने टाइम टेबल पे हो रहा है। और बाकी सब जितने अभी तक जो जैसे कि लेखापाल आईटी सहायक और तकनीकी सहायक वाला काउंसलिंग अभी ठप पड़ गया है वहां 10% आरक्षण को लेकर, पर ये जो है ये एक कह सकते हैं कि विभागीय है, इसलिए इसकी भर्ती जल्द दी जा रही है। जैसे कि पुलिस की भर्ती होती है तो उसका कोई भी
सरकार से नहीं कोई कांटेक्ट रहता है, वैसे ही इसका भी है, बिहार विधानसभा का ही। तो जो वैकेंसी है वो तो यहाँ फुलफिल करेंगे ही करेंगे ये लोग, तो इसलिए इसका टाइम टू टाइम हो रहा है। तो बस शुक्र मनाइए कि इसका जल्द से जल्द खत्म हो जाए, और जैसे ही ग्रुप डी का भी इसका कुछ अपडेट आता है हम शेयर सबसे पहले करेंगे अपने चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही था। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।